हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं पूजा लूथरा और आज मैं आपको बताऊंगी पाइनएप्पल यानी अनानास के फायदे। दोस्तों, पाइनएप्पल में पोटेशियम, कॉपर, कैल्शियम, मैग्नीशियम, विटामिन सी, बीटा कैरोटीन, थायमीन, फोलेट और बहुत सारा फाइबर होता है और ये हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। आइए जानते हैं अनानास के फायदे। पाइनएप्पल सॉल्युबल और इनसॉल्युबल डाइटरी फाइबर का एक बहुत ही रिच सोर्स है और हमारी पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाने के लिए फाइबर बहुत ही यूजफुल है। पाइनएप्पल को हेल्दी अमाउंट में खाने से कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, अपच, बदहजमी और पेट फूलना आदि समस्याओं से बहुत राहत मिलती है। पाइनएप्पल में विटामिन सी अधिक मात्रा में होने के कारण ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जैसे कोल्ड, कफ और एस्थमा से भी राहत दिलाने में सक्षम है। इसमें मौजूद ब्रोमीलाइन एंजाइम म्यूकस को पतला करके बाहर निकालता है और नई बलगम बनने से रोकता है। दोस्तों, अनानास में मैग्नीशियम होने के कारण ये हड्डियों के विकास के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। बढ़ते बच्चों को अनानास देने से उनकी लंबाई बढ़ती है और हड्डियां मजबूत रहती हैं। इसे रेगुलरली खाने से बुढ़ापे में अर्थराइटिस की समस्या उत्पन्न ही नहीं होती। अनानास खाने से दांत और मसूड़े भी स्वस्थ रहते हैं और पायरिया रोग से राहत मिलती है। अनानास में मौजूद बीटा कैरोटीन हमारी आंखों की देखने की शक्ति बढ़ाता है और आंखों को चमकदार भी बनाता है। अनानास हमारे शरीर के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट का भी काम करता है और किसी भी प्रकार की सूजन जैसे ब्रोंकाइटिस, गाउट या अर्थराइटिस में होने वाली इन्फ्लेमेशन को दूर कर देता है। अनानास में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और ये हमारे शरीर में से कैंसर सेल्स को डिलीट करता है, किल करता है। कई सारे कैंसर जैसे थ्रोट कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, कोलोन कैंसर से बचाने के लिए अनानास एक प्रिवेंटिव रेमेडी का भी काम करता है। अनानास खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है और इसमें मौजूद पोटेशियम ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है और दिल संबंधित बीमारी होने का खतरा बहुत कम हो जाता है। अनानास खाने से पेट के कीड़े भी खत्म हो जाते हैं। लेडीज को पीरियड्स के समय होने वाले दर्द और क्रैम्प्स को दूर करने के लिए भी अनानास काफी फायदेमंद है। पाइनएप्पल का जूस एक नेचुरल ड्यूरेटिक है। ये हमारी किडनी से सारे टॉक्सिन्स को फ्लश आउट कर देता है और किडनी को डिटॉक्सिफाई करता है, यूरिनरी सिस्टम को हेल्दी रखता है। अनानास के जूस को रोज टोनर की तरह से चेहरे पर लगाने से एक्ने और पिंपल्स की समस्या दूर हो जाती है। त्वचा के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं, त्वचा पर रिंकल्स जल्दी नहीं आते और स्किन पर एक नया ग्लो आ जाता है। पाइनएप्पल खाने और नेल्स पर इसका जूस अप्लाई करने से नेल्स स्ट्रॉन्ग होते हैं और जल्दी बढ़ते हैं। पाइनएप्पल को क्रश करके फटी हुई एड़ियों पर स्क्रब की तरह से रब करने से फटी एड़ियां ठीक हो जाती हैं। पाइनएप्पल से बालों का गिरना रुकता है, बाल लंबे समय तक काले रहते हैं और डैंड्रफ भी दूर होता है। तो ये थे पाइनएप्पल के फायदे। प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अपने कीमती कमेंट्स भी मुझे दीजिए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊंगी। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी एंड टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय।